मोटर चल रही है, पानी जन चढ़ा रही है। मोटर मैंने देखी नहीं है। पानी आप सब कुछ करेंगे, आप टेंशन ना लें। ऑनर की जगह दस्तखत किया आपने। ये ऑनर की पड़ेगी आपके पास। नहीं, हमने हर चीज़ ठीक दे दी है ना, अब वो जाने उसका काम जाने। सर मोटर की जिम्मेदारी होती है मालिक की। नहीं, एक दफ़ा मालूम